रायपुर धरसीवा ब्लॉक के पथरी गांव जिला रायपुर छत्तीसगढ़ की बालिका लीला निषाद कराटे मास्टर ट्रेनर हैं। लगातार 1 वर्ष से अपने आसपास के गांव की बालिकाओं को कराटे का निःशुल्क प्रशिक्षण दे रही है। उनका कहना है कि आज के समय में देश की लड़कियों का जीवन खतरे में पड़ता जा रहा है, इसको मद्देनजर देखते हुए बालिकाओं को अपनी सुरक्षा कर सकें। इसलिए लीला निषाद का कहना है, मैं ग्राम धरसीवा की लड़कियों को आत्मनिर्भर बनाने की कोशिश कर रही हूँ। स्टमक किक दोनों पैर से ना 1 किया 2 किया में है। लगातार 1 साल से अपने आसपास की लड़कियों को दिन रात प्रशिक्षण सिखा रही है और प्रशिक्षण इसलिए सिखा रही है कि हम सभी जानते हैं कि आजकल लड़कियों का जीना मुश्किल हो गया है। आए दिन लड़कियों को लेकर कोई ना कोई रेप कांड सुनाई देता है। तो लीला ने सोचा कि मैं सोका कांड कराटे का जो मैं अभ्यास ले चुकी हूँ हमारे कोच ईशान सर के द्वारा, तो क्यों ना मैं अपने आसपास के गांव की बालिकाओं को मैं कराटे का प्रशिक्षण दूं ताकि हमारी बालिकाएं अपनी रक्षा, अपना आत्मरक्षा स्वयं कर सके। इस हेतु आइए मैं लीला से कुछ जानना चाहूँगी। क्यों बेटा लीला, तुम ऑनलाइन पढ़ती हो? यस मैम। और ऑनलाइन पढ़ने के साथ साथ ये कराटे को आप कब से सिखा रही हो? ऑनलाइन पढ़ने के साथ साथ इस कराटे को मैं जब से लॉकडाउन हुआ है तब से सिखा रही हूँ। और